जी अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं पोटैटो वेजिस। इसके लिए मैंने 4-5 मीडियम साइज़ के पोटैटोज़ लिए थे और मैंने रेड स्किन वाले लिए हैं और स्किन के साथ ही मैं पोटैटो वेजिस बना रही हूँ। इनको बस आप ऐसे हाफ में काट लें, देन अगेन हाफ एंड अगेन हाफ, और फिर भी अगर आपको लगे कि ज़्यादा थिक है तो आप उसको भी हाफ कर सकते हैं। तो इससे बड़ी अच्छी, अगर स्किन के साथ बनाए तो बड़ी अच्छी रस्टिक सी पोटैटो वेजिस बनते हैं। तो इसके ऊपर मैंने अभी डाला है थोड़ा पेपरिका पाउडर और साथ में मैं डालूँगी अभी थोड़ा ऑलिव ऑयल, जनरस अमाउंट, कुछ ब्लैक पेपर, कुछ सॉल्ट तो आप काफ़ी डाल सकते हैं, और आप इसमें थोड़ा गार्लिक पाउडर भी डाल सकते हैं और कुछ मिक्स्ड हर्ब्स भी डालिए मैंने। तो फिर इनको अच्छी तरह से शेक कर लिया। इसी तरह अच्छी तरह से मिला के इनको ओवन मैंने ऑलरेडी 200 पे प्री हीट होने के लिए रख दिए, छोड़ दिया है, और प्री हीट हो रहा है तब तक हम अपने पोटैटो वेजिस रेडी कर लेते हैं। ख्याल ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब इनको इस ट्रे पे डालेंगे। स्प्रेड देम इवनली। ट्राई करें कि ये ओवरलैप ना हो, सेपरेट हो, एक दूसरे के ऊपर ना आए। तो बस फिर इनको मैं अभी रखूँगी ओवन में एट 200। पहले मैं इसको पकाऊँगी 20 मिनट्स देती हूँ, फिर मैं टेम्परेचर थोड़ा 180 पे करके फिर अनदर 15-20 मिनट्स दूँगी। जी तकरीबन 20 मिनट हो गए। 20 मिनट के बाद देखें कुछ ऐसे है। अब मैं ये करूँगी कि मैं कोई स्पैचुला लेके इन सब की थोड़ा सा साइड चेंज करूँगी। ऑलरेडी काफ़ी कुक हो रही है, काफ़ी सॉफ्ट हो गई। अब मैं ये करूँगी कि टेम्परेचर भी मैं 180 कर दूँगी। मैं थोड़ा सा इनको मिक्स कर दूँगी से आगे पीछे। ये ऑलरेडी काफ़ी सॉफ्ट हो गई है, तो अब मैं 180 पे करके फिर अनदर 10 मिनट्स पहले दूँगी, फिर उसके बाद मैं देखती हूँ। ये 10 मिनट्स हो चुके हैं, तो ये अब काफ़ी बेहतर लग रही हैं, लग रहा है कि कुक हो गई। ये डिपेंड करेगा कि कितनी थिक है। अगर ज़्यादा थिक है तो आप इसको 5 more मिनट्स दे सकते हैं, नहीं तो आई थिंक थोड़ा इस थिकनेस में हो तो आई थिंक ये डन ना। जी पोटैटो वेजिस बिल्कुल रेडी है। ये आप ऐसे साइड किसी भी चीज़ के साथ यूज़ कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। चिकन, तंदूरी चिकन के साथ, चिकन टिक्का, कबाब्स, रोस्ट, लैम रोस्ट, चिकन रोस्ट, और किसी भी चीज़ के साथ फिश हो जाए तो आप, या ऑन इट्स ओन भी ये बहुत मज़े के लगते हैं, तो आप इनको एंजॉय कर सकते हैं। थैंक यू।